तो हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में ये दिखाने वाला हूँ इस माउस और कीबोर्ड का रिव्यू। देखिए, मैं आपको इसका पिक्चर दिखा देता हूँ। देखिए, ये कुछ इस तरह का है। ये ऑफिशियल फ्लिपकार्ट का प्रोडक्ट है, ये देख सकते हैं। ये मात्र 549 का प्रोडक्ट है और मैं आपको इसका लाइव रिव्यू भी दिखाऊंगा। देख सकते हैं यहाँ पर क्या क्या है। यहाँ पर इसका डिटेल है, ये देख सकते हैं। लैपटॉप का साइज़ है और ये इंटरफेस वायर्ड यूएसबी का है। और इसका पूरा डिटेल में देखना है तो ये देख सकते हैं, इधर कुछ इस तरह का इंटरफेस इसमें दिखेगा। तो चलिए मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ अपने लाइव। जो मैं प्रोडक्ट ले चुका हूँ फ्लिपकार्ट का, मेरे पास पहुँच चुका है और मैं अभी रिव्यू करने जा रहा हूँ। और इसका देख सकते हैं रेटिंग वगैरह भी बहुत बढ़िया है। लगभग में 4.3 का रेटिंग है और 7 ईयर लोग इसको रेटिंग दे चुके हैं। तो बहुत बढ़िया रिव्यू है, रेटिंग है। आज आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि मैंने आज फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था कीबोर्ड और माउस, जो कि देखिए पहुँच चुका है और मैं इसे अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। तो बने रहिए इस चैनल के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए हमारा कीबोर्ड है। ये बिल भी है। बिल से देख सकते हैं कितने का है बिल। देख सकते हैं यहाँ 549 का है। माउस और कीबोर्ड दोनों, ये फ्लिपकार्ट कंपनी का है। कमेंट में बताइए कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। तब तक बने रहिए इस चैनल के साथ। आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कीबोर्ड है, जो कि काफ़ी हल्का लग रहा है, ज़्यादा भारी नहीं है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। देख सकते हैं आप। और ये टाइपिंग का देखिए काफ़ी इसका हल्का है, सॉफ्ट है। तो हम लोग यूज कर सकते हैं टाइपिंग के लिए। अट्रैक्टिंग लग रहा है, देखने में भी स्पेस भी काफ़ी है इसका। ये आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कीबोर्ड है, जो कि काफ़ी हल्का लग रहा है, यहाँ ज़्यादा भारी नहीं है और इसका क्वालिटी भी काफ़ी बेहतर है। देख सकते हैं आप इधर। और ये टाइपिंग का देखिए काफ़ी इसका हल्का है, सॉफ्ट की है। तो हम लोग यूज कर सकते हैं टाइपिंग के लिए। काफ़ी अट्रैक्टिंग लग रहा है, देखने में भी स्पेस भी काफ़ी कम है इसका।